देखो सतीश, मेरी बेटी बहुत भोली है। तुम अपने बेटे को यहाँ मत भेजना, समझ गए? ये कोई अखाड़ा नहीं है खेलने का, जहां बाहर के बच्चे आकर खेला करेंगे रोज दिन। तुम आखिर मेरे सिक्योरिटी गार्ड हो। तुम्हारा काम है मेरे घर की सिक्योरिटी करना, ना कि अपने बच्चों को मेरे बच्चों के साथ खिलाना। जाओ अब यहाँ से। जी मालिक, आज के बाद मेरा बेटा कभी नजर नहीं आएगा आपके घर में। समय बीतता गया। रानू और विक्की अब बड़े हो गए थे। दोनों साथ साथ स्कूल जाते थे पढ़ने के लिए। हालांकि दोनों के ही परिवार वाले उनके प्रेम को नापसंद करते थे, मगर प्रेम का बीज जब पनप जाए फिर वो किसी की नहीं सुनता। दोनों ने अब छिप छिप कर मिलना शुरू किया।